जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? अल्लाह पाक से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। जी तो दोस्तों, ये हमारी गाड़ी का एक बम्पर जो है वो टूट गया है। तो आज हम आपको दिखाते हैं कि ये बम्पर को रिपेयर कैसे करते हैं। ज़्यादातर जो मैकेनिक कारीगर होते हैं वो आपको कहते हैं जी कि बम्पर जो है ये नया लगेगा, ये ठीक नहीं हो सकता, ये चेंज होगा, तो या इसको खोलना पड़ेगा, खोल के इसको रिपेयर करना पड़ेगा। वो भी ठीक है, खोलना भी पड़ता है अक्सर औक़ात ज़्यादा मसला हो तो। लेकिन इस तरह ये देख रहे हैं जिस तरह से ये टूटा है, तो इसको आप ऐसे भी रिपेयर कर सकते हैं खोलने के बगैर भी। वो कैसे रिपेयर करते हैं ये हम आपको आज की वीडियो में दिखा रहे हैं, ज़रा गौर से देखिएगा। ये देखें नाज़रीन, किस तरह कितनी महारत से ये जो कारीगर है जिससे हम करवा रहे हैं, कितनी महारत से इसको कर रहा है। ये देखें, ये कुछ पीसीज हैं, एक कंघी टाइप के लोहे के पीसीज हैं, उससे बना के रखे हुए हैं। ये देखें, उसको गर्म करता है, वो गर्म करके तो ये देखें किस तरह से लगा रहा है। ये ऊपर से पानी के साथ उसको ठंडा कर रहा है ताकि वो अपनी जगह पर फिक्स हो जाए। ये आपको नज़र आ रहा होगा नाजरीन। अभी वो दूसरा पीस लगाएगा। ये देखें, आपको दिखाने का मकसद ये है कि आपके साथ अगर ऐसा कोई मसला हो जाए तो आप इस तरह से इसको रिपेयर करवा सकते हैं, जो कि बिल्कुल कम पैसों में हो जाता है। तो वरना बहुत ज़्यादा पैसे अक्सर लोग डेंटर हज़रात जो है वो बहुत ज़्यादा पैसे मांग लेते हैं कि रिपेयर करना है जी, इसका पीस बना के लगेगा। तो पीस लगाने के बाद फिर इसके ऊपर टीन लगेगी, फिर रंग लगेगा, वो जी बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाएगा। तो मैं आपको सारा दिखाने वाला हूँ, इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी समझ आ जाए। तो आपको ये दिखाऊंगा किस तरह रिपेयर करेगा। रिपेयर करने के बाद फिर इसके ऊपर हम पटीन कैसे लगती है, फिर इसको जनाब रंग कैसे होता है, बिल्कुल आपको दिखाएंगे पूरा प्रोसीजर इस वीडियो में। तो आपको पता चलेगा कैसे रिपेयर करके ये बिल्कुल नए जैसा बम्पर हो जाएगा, बिल्कुल न्यू हो जाएगा बम्पर हमारा। ऐसे लगेगा जैसे बम्पर को कुछ हुआ ही नहीं है। तो ये देखिए, ज़रा गौर से पूरी वीडियो को देखते जाएँ। तो आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को पूरा देखें, हमारी वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि हमारी तमाम तरह आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। तो नाज़रीन, ये देख रहे हैं आप किस तरह से वो जहाँ जहाँ से टूटा हुआ है उसको आपस में किस तरह से जोड़ रहा है, किस तरह महारत के साथ काम कर रहा है वो कारीगर। ये देखें कितना अच्छा कारीगर है ये देखते जाएँ। ये देखें, ये जहाँ जहाँ से वो टूटा हुआ आपको नज़र आ रहा है, डैमेज हुआ है, ये देखें उसके ऊपर लगा के उसको गर्म करके उसके अंदर घुस जाता है। वो गर्म होने की वजह से तो उसके ऊपर वो पानी के साथ हाथ लगाता है ताकि ठंडा होके अपनी जगह पर वो फिक्स हो जाए, ताकि वो दोबारा यानी कि वो निकले ना बाहर। तो नाज़रीन, ये देख रहे हैं आप। इसके बाद हम आपको दिखाएंगे कि इसके ऊपर वो पटीन किस तरह लगाते हैं। पटीन लगाने के बाद फिर उसको किस तरह से उसकी जो शेप है बम्पर की, बिल्कुल सेम शेप बनाएंगे वो पटीन के साथ बना के। फिर उसके ऊपर वो यानी कि वो रेगमार के साथ उसको मुलायम करेंगे। उसके बाद फिर उसको जो है ना उसके ऊपर पेंट करेंगे। ये देखें नाज़रीन, ये वो सारे जोड़ उसने लगा दिए हैं। वो कंघी नुमा जो लोहे के पीस में बनाए थे वो लगा के उसके ऊपर ये गर्म करके, ये सुलाख सी बनाई हुई है उसने, गर्म करके उसके ऊपर लगा रहा है ताकि वो जो है जो प्लास्टिक जो बाहर निकल आता है गर्म होने की वजह से, वो उसको बिल्कुल प्लेन कर रहा है उसके साथ वो। अब ये देखिए, ये प्लेन कर दिया उसने, ये बिल्कुल प्लेन कर दिया उसने। तो इसके बाद यानी कि इसके ऊपर रेगमार लगेगा। रेगमार लगा के फिर इसके ऊपर पटीन लगेगी। पटीन लगा के फिर इसके ऊपर पेंट होगा। ये देखिए, पूरा प्रोसीजर मैं आपको दिखा रहा हूँ इस वीडियो में। बस अपने वीडियो को पूरा देखेंगे तो फिर आपको समझ आएगी। ये देखें किस तरह वो आपस में जोड़ रहा है इसको। ये देखें, ये देखें नाज़रीन, ये मुकम्मल हो गया। तो ये इसके ऊपर अब रेगमार लग रहा है ताकि ये उभरा हुआ जो बाहर निकला हुआ प्लास्टिक वगैरह जो है वो साफ़ होकर बराबर आ जाए। तो यानी कि प्रॉपर अपनी जगह पर यानी कि बिल्कुल बराबर कर रहा है इसको वो रेगमार लगा के। ये देखें नाज़रीन, ये देखें, ये देखें, ये अब ये थिनर के साथ इसको साफ़ करेगा ऊपर से ताकि छोटा मोटा जो कचरा है उसके ऊपर प्लास्टिक का रह जाता है रेगमार के साथ, वो भी जो अच्छी तरह साफ़ हो जाए। ये थिनर लगा रहा है कपड़े को, वो
थिनर से गीला करके कपड़े को फिर उसके ऊपर लगाएगा। ये देखें क्या कैसे बेहतरीन तरीके से साफ़ कर दिया उसने इसको। ये देखें, ये साफ़ करने के बाद अब नाज़रीन हम आपको दिखाएंगे इसके बाद कि पटीन कैसे लगाते हैं इसके ऊपर। पटीन के साथ इसको कैसे वो यानी कि फिलिंग करेगा इसके ऊपर और इसकी शेप बनाएगा। ये देखिए ना, ये है पटीन, ये उसने ऊपर लगा ली है। ये दो उसने बनाए हुए हैं अपनी, वो पतरियाँ सी बनी हुई हैं जिसको नैले कहते हैं, पंजाबी में नैले भी कहते हैं। तो इसके साथ ये देखें ये किस तरह मिक्स कर रहा है वो। ये देखें कितनी महारत के साथ काम कर रहा है वो। मिक्स करके अब वो इसके ऊपर लगाएगा। आपको दिखाने का मकसद नाज़रीन यही है कि पूरी वीडियो आप देखेंगे आपको समझ आ जाएगी किस तरह से आप कम पैसों में अपना ये जो टूटा हुआ बम्पर है उसको आप रिपेयर कर सकते हैं। और ज़्यादा पैसे नहीं लगाने हैं आपने, बम्पर चेंज करने की ज़रूरत नहीं है आपको। तो अगर छोटा मोटा स्क्रैच इस तरह को आ जाता है, थोड़ा बहुत कहीं से गाड़ी लग जाती है, तो आप इस तरीके से इसको आप रिपेयर कर सकते हैं। तो ये देखें नाज़रीन, अब ये पटीन लग रही है इसके ऊपर। ये देखें, ये देखिए कितनी सफाई के साथ ये काम हो रहा है। ये किस तरीके से पटीन लगा के फिर इसकी शेप बनाएगा वो। ये देखिए, ये देखा नाज़रीन आपने कितनी महारत के साथ, कितने यानी कि सफाई के साथ काम कर रहा लड़का वो। और उसकी शेप बना रहा है बिल्कुल बम्पर की जैसे जेन्युइन शेप बनी होती है, उसी तरह की शेप बनाने की कोशिश कर रहा है वो। उस तरह वो बनाएगा, बना के फिर इसके ऊपर रेगमार लगेगा। रेगमार लगाने के बाद फिर इसके ऊपर पेंट होगा। तो फिर हम आपको दिखाएंगे किस तरह पेंट होने के बाद ये बिल्कुल न्यू जैसा नज़र आ रहा है, जैसे बम्पर को यानी कि कुछ हुआ ही नहीं था, इस तरह से बम्पर आपको नज़र आएगा। ये देखते जाए नाज़रीन, ये देखिए ये पटीन लग रही है, वो शेप बना रहा बम्पर की ना, जैसे पहले जेन्युइन शेप थी बम्पर की वैसे उसको पटीन के साथ वो शेप को रेडी कर रहा है। ये देखिए, ये देखिए अभी ये पटीन के साथ उसकी सेटिंग कर रहा है। ये देखें जी, तो नाज़रीन बम्पर हमारा तैयार है अभी। ये देखें बिल्कुल रेडी है, पेंट हो चुका है, ये देख रहे हैं आप। ये देखें मुकम्मल तरीके से ये पेंट करके अभी ये बिल्कुल रेडी है, आप देख सकते हैं। बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे बम्पर को कुछ हुआ ही नहीं था। ये आपके सामने हमने सारी वीडियो में सारा प्रोसीजर आपको दिखाया है, किस तरह से रिपेयर करके पटीन लगा के फिर उसके ऊपर पेंट किया हमने। अभी ये देखें ये बिल्कुल न्यू लग रहा है। ये तो नाज़रीन थैंक यू सो मच वीडियो देखने के लिए।